अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये एक्साइट कंपनी का ई रिक्शा गाड़ी है। ये गाड़ी का जो डिफरेंशियल है, डिफरेंशियल में से प्रॉब्लम आ रहा था। ये गाड़ी जब रास्ते में चल रहा था तो कट कट करके साउंड आ रहा था, तो ये प्रॉब्लम डिफरेंशियल के अंदर से ही था। और फ्रेंड, वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए डिफरेंशियल को पहले ही खोल लिया। तो देखिए, इसका अंदर जो मंदिर होता है, मंदिर का जो देखिए एक दांता देखिए टूटा हुआ है, ठीक है, देखिए ये वाला। और इसका जो डूडल गियर है, ये डूडल गियर का हालत आप लोग तो देख ही सकते हो। ये बियरिंग टूटने के कारण ही ऐसा हो गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, जहाँ पे डूडल गियर लगता है वहाँ का जो बियरिंग था, बियरिंग पूरा ख़राब हो गया था। ख़राब होके इसका जो बॉडी था, बॉडी को पूरा ख़राब कर दिया है। तो देखिए, ये वाला जो गियर बॉक्स है, ये गियर बॉक्स में 6001 का आपका बियरिंग लगता है। ज़्यादातर गाड़ी में 6201 बियरिंग लगता है, लेकिन यहाँ पे आपका 6001 बियरिंग लगता है, ठीक है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे जो जगह में बियरिंग बैठेगा वो स्लॉट ख़राब होने की वजह से देखिए यहाँ पे बियरिंग में प्ले भी हो रहा है और बियरिंग अच्छे से बैठ नहीं रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देखिए प्ले कितना ज़्यादा है। तो ऐसा होना नहीं चाहिए। अगर ऐसा होगा तो ये जो डूडल गियर है ये फिर से टूटेगा। और फ्रेंड्स देखिए, इसका अगर बॉडी ठीक रहता तो फिर नया डूडल गियर और नया मंदिर लगाने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। लेकिन ये बॉडी ख़राब होने के कारण ही इसका जो मेन डिफरेंशियल, जो मेन गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स को ही आपको चेंज करना होगा। तो देखिए, यहाँ पे नया गियर बॉक्स मैं लेकर आया हूँ। ये QHD मॉडल गियर बॉक्स है। ये अच्छा कंपनी वाला ही है। तो ये वाला गियर बॉक्स इसमें फिटिंग होगा। तो फ्रेंड्स चलिए, इसका जो पुराना वाला गियर बॉक्स जो था, गियर बॉक्स को खोल लेते हैं। इसके बाद इसमें नया वाला ही फिटिंग करेंगे। এটাকে একজন ধরো তো, এটা আমি ধরছি ধরে ভিডিও করতে পারো। দরকার আছে একটু। फ्रेंड्स, अभी गियर बॉक्स का फिटिंग का काम चल रहा है और गियर बॉक्स फिटिंग होने के बाद इसका जो साउंड था, साउंड का जो प्रॉब्लम था वो वाला चेक होगा। और फ्रेंड्स, यहाँ पे जो एलेंकी वाला बोल्ट है इसको अच्छे से टाइट करना होगा, ठीक है। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे जो गियर बॉक्स का काम था, ये काम पूरा फुल कंप्लीट हो गया। अब मोटर लगाना ही बाकी है। और फ्रेंड, और एक चीज़ आप लोगों को बता दूँ, इसका जो ये मोटर का शैफ्ट है, ये शैफ्ट भी ख़राब हो गया था, ठीक है। को दिखाता हूँ इसका शैफ्ट। ये देखिए, यहाँ पे ये डूडल गियर, इस जो जगह है, ये जगह टूटने के कारण ये देखिए शैफ्ट में भी दाग आ गया, तो इसको भी चेंज करना पड़ा। ठीक है, बताओ।
और फिर इसका मोटर का साउंड भी एकदम स्मूथ साउंड है। चलो सो फ्रेंड्स, पहले जो गियर बॉक्स में प्रॉब्लम आ रहा था, जो कट कट करके साउंड आ रहा था, वो साउंड अभी नहीं हो रहा है। और गाड़ी को अभी उतारेंगे, इसके बाद गाड़ी को टेस्ट ड्राइव करके देखेंगे गाड़ी में कोई साउंड है कि नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, गाड़ी का जो साउंड होना चाहिए एकदम प्रॉपर वही साउंड है। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप कमेंट भी कीजिए। मैं आप लोगों का कमेंट का आंसर देने की कोशिश करूँगा। ठीक है फ्रेंड, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।